गणेश चतुर्थी का दिन था और यह बिल्ली इस सूखे रेगिस्तान में घूम रही थी। बिल्ली को बहुत तेज प्यास लगी थी। बिल्ली पानी की तलाश में एक गड्ढा खोदती है। तभी बिल्ली को गड्ढे में एक गणेश भगवान की मूर्ति दिखाई देती है। बिल्ली मूर्ति को उठा लेती है और लेकर चलने लगती है। रास्ते में बिल्ली को एक नारियल मिल जाता है। बिल्ली नारियल को तोड़कर नारियल का पानी गणेश भगवान की मूर्ति पर चढ़ा देती है और अपने दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करती है। तभी मूर्ति के पास से बहुत सारा पानी बहने लगता है। बिल्ली ये सब देखकर खुश हो जाती है और बिल्ली पानी पी लेती है और गणेश भगवान को प्रणाम करती है। फिर बिल्ली रोने लगती है क्योंकि किसी ने इस वीडियो को गणेश भगवान के लिए लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है।